अलर्ट मोड में काम कर रहा है। रांची डीसी ने रांची सिविल सर्जन को निर्देश ये दिया है कि मेडिकल स्टोर पर अब बिना चिकित्सक के पर्चे के बिना लोगों को कफ सिरप नहीं दिया जाएगा। मामले में डॉक्टरों को भी कई निर्देश जारी किए गए हैं, जिसके बाद विभाग अब अलर्ट है। वहीं कई कफ सिरप की जांच भी कराई जा रही है। जैसे देश में कुछ जगह में जो हुई है, तो वो रांची जिले में ये समस्या नहीं आए, उसके संबंध में हम लोगों ने सिविल सर्जन को निर्देश दिए हैं कि बिना प्रिस्क्रिप्शन के ये कफ सिरप को नहीं देना है। और डॉक्टर्स को भी ये निर्देश दिया गया है कि जो एज ग्रुप जिनको देना है, जैसे उन्हीं को देना है। और इसका कोई उल्लंघन अगर होती है तो जिला प्रशासन सख्त कार्रवाई करेगा। तो अभी सैंपल्स का जांच के लिए हम लोग सिविल सर्जन के माध्यम से प्रयास कर रहे हैं कि उनको जांच के लिए भी भेजा जाए। राजधानी रांची के नगड़ी थाना क्षेत्र में अनोखा मामला सामने आया है। रजिस्ट्री और म्यूटेशन होने के बावजूद अतिक्रमण हटाने पहुंचा जिला प्रशासन। ध्रुवा डैम के किनारे हुए अतिक्रमण पर हाई कोर्ट के आदेश पर कार्रवाई हुई। बड़ी संख्या में पुलिस बल की तैनाती रही। कार्रवाई पर स्थानीय लोगों में नाराजगी है। दोषी पदाधिकारी पर कार्रवाई की मांग की जा रही है। नगड़ी अंचल अधिकारी ने कहा कि अतिक्रमण भूमि की कैसे जमाबंदी हुई ये जांच का विषय है। संबंधित भूमि की म्यूटेशन रद्द करने का आवेदन दिया जाएगा। महीना क्या बनाइएगा आप लोग इस जगह, हम ही जानना चाहते हैं। पानी आएगा, पानी से घर गिरेगा, हमको नहीं डर है उस चीज का। और अभी तो बिना नोटिस का ही हम लोग को यहाँ पे फोर्स दे दिया है कि घर खाली करने के लिए अतिक्रमण के लिए गाड़ी लगा दिया गया है। तो हम लोग सर अभी बिना हम लोग को सूचना का हम लोग अपना बाल बच्चा लेके हम लोग कहाँ जाएंगे आप बताइए, बरसात का दिन भी है। तो अतिक्रमण किया गया है, उस सबको हटाने की कार्रवाई की जा रही है ना। आज हटसेर में हम लोग इसको शुरुआत किए हुए हैं है ना, और यह अभियान लगातार चलता रहेगा। ऐसा किया हुआ है तो उसको हम लोग सुनवाई करके उनको रद्द करने के लिए भेजेंगे। उसके बाद डैम में अर्जित क्षेत्र में अगर हुआ है तो उसको हम लोग रद्द कैंसिल करवा के फिर आगे की कार्रवाई किया जाए। हाईकोर्ट के निर्देश के बाद प्रशासनिक बुलडोजर जो है इस वक्त धुरुआ डैम में चल रहा है और देख सकते हैं कि यहाँ पर अतिक्रमण जो अभियान है वो फिलहाल डैम के आसपास के इलाकों में चलाया जा रहा है। पतरा टोली का ये इलाका है जहाँ पर इस वक्त जो है वो प्रशासन का बुलडोजर चल रहा है। डहू टोली भी है और पतरा टोली, ये तमाम इलाकों में ये जो अतिक्रमण अभियान है वो चलाया जा रहा है। जो रजिस्ट्री मोटेशन ज़मीन है उसको हटाने का बात किया जा रहा है। अभी देख रहे हैं कि बिना सूचना का, देखिए हाईकोर्ट का अगर आदेश है, निर्देश है, तो हम लोग हाईकोर्ट का आदेश का हम लोग नहीं मान रहे, सो बात नहीं, हम लोग उनकी बातों को मान रहे हैं, सम्मान कर हम लोग दे रहे हैं। लेकिन मौखिक रूप से भी कम से कम एक गरीब व्यक्ति का जो घर बना हुआ है उसको आकर के सूचना करना चाहिए था, बताना चाहिए था। वो ज़मीन जो है वो अतिक्रमण के दायरे में आ रही है। तो ये अपने आप में एक बड़ा सवाल है कि आखिर अंचल कार्यालय के द्वारा ये गड़बड़ी कैसे की गई, क्यों ऐसी ज़मीन का ही जो है म्यूटेशन कर दिया गया जो कहीं ना कहीं अतिक्रमण के दायरे में आती है। तो फिलहाल इस पूरे मामले में कार्रवाई तो की जा रही है, लेकिन कई सवाल भी हैं। अब उन सवालों का जवाब किस तरह से मिल पाता है वो। बिहार विधानसभा चुनाव के ऐलान के तुरंत बाद